अरे चंपा देख, ये वाटरमेलन खा रहा है, चल इसे पागल बनाते हैं। जैसा मैंने बताया है वैसे ही करियो। हाँ पापा जी, क्या कहा आपने? सोने के अंडे देने वाली मुर्गी बनी है? अरे ये सोने के बारे में, ओए ओहो समझ गया, ये चाल है इन दोनों की। अरे यार ये तो नाकामयाब हो गया। ओए चमन, वाटरमेलन दे दे यार, हमें भी थोड़ा दे देगा तो तेरा क्या हो जाएगा? थू नाना मैं नहीं दे रहा। अरे चमन भाई, बारिश आने वाली है, जल्दी दे दो। अच्छा नहीं दोगे ना, चलो भाग रही हूँ। अरे अरे रुक जा, ओए अरे अरे साला बारिश आ रही है। ओए अरे अपने गेहूं बटोर लो जल्दी जल्दी, वरना भीग गए तो करोड़ों का नुकसान हो जाएगा। अरे अरे साला बारिश बाद में कहाँ हो गई? ओए ऊपर तो बादल भी नहीं है, इसकी बहन को नमन। अरे साला वाटरमेलन गायब कर दिया मेरा।